नई वॉलीबॉल की इतनी विचित्र टेस्टिंग देखकर तो मजा ही आ गया। तो आज आई थी हमारी नई वॉलीबॉल, जिसकी टेस्टिंग भैया ने कुछ विचित्र तरीके से करी। फिर इस डब्बे पे लिखी हुई चीजों को पढ़कर मैं अपनी रीडिंग स्किल्स चेक कर रहा था। और इसका डब्बा ये वाला है जो कि थोड़ा सा डैमेज हो चुका है। और ये देखो यार, हमारी बॉल कितनी ज्यादा सुंदर लग रही है। फिर हम शाम को गए रियो के बर्थडे में। यहाँ पर अपना रियो भाई कैंडल से ही डर गया। फिर बर्थडे संगीत के साथ केक काटा जाता है और सबको खिलाया जाता है। फिर रियो भाई को कुछ गिफ्ट्स मिलते हैं, पर उसको ये गिफ्ट अभी ही देखना था। और हमने फोटो खींचने वाली प्रथा को भी भूला नहीं। फिर मेरे को एक और फोन थमा दिया जाता है जिससे मेरे को वीडियो बनानी थी। केक और मोमोज खाकर आज का ब्लॉग यहीं पे खत्म हो जाता है।